टमाटर मशरूम ये पड़ जाएगी। देख लेना। मतलब एक में लपेट देना बहुत है, एक में सॉस का वो लगाता। फटी रिचार्ज किया मुझे बिना बात का। चलेगा चलेगा न्याऊ आ गया बस गया। कवर कर इसको। बस बस हो गया। तुम्हारे लिए नहीं हूँ, तुम्हारे लिए यहाँ भी मक्खन डाला